Good morning, everyone. Myself Professor Uday Patel, and today we study about solution of differential equation in a system behavior, or we can say that the differential equation by using the signal and system subject, or differential equation by using Laplace transform. Okay. So basically, ये कुछ आज के कंटेंट्स हैं। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं ओके, उसके यूज से आप क्या कर सकते हो कि डिफरेंशियल इक्वेशन को काफी इजी वे में सॉल्व कर सकते हो। ओके, अगर हम बात करें तो इंटीग्रेशन डिफरेंशियल इक्वेशन 11th एंड 12th क्लासेस के अंदर हम सीखते थे। उस टाइम के कंडीशन में हम क्या करते थे कि हमें काफी ज्यादा इक्वेशंस को याद रखना पड़ता था, एज वेल एज वो काफी लेंथी प्रोसेस थी। बट इफ वी कन्वर्ट द डिफरेंशियल इक्वेशन इनटू एस डोमेन, ओके, वी कैन सी हियर दिस इज इन टाइम डोमेन फंक्शन, दिस इज ऑल दिस होल इक्वेशन इज इन टाइम डोमेन फंक्शन। If we convert this by using Laplace transform into S domain, the calculation will be easy. Okay, so by using this method, we convert the equation, system equation, into S domain, space domain, by using Laplace transform, and we got our desirable result. We will get our desirable result. Now, for understanding this theory, we consider one example. Okay, here we can see that this is the equation. Okay, for one example. Okay, considering the differential equation given by d square y t upon dt square plus 2 d y t upon dt plus 10 y t is equal to d u t upon dt. ठीक है, तो यहाँ पे आपका वाई ऑफ टी कोई इनपुट है, ओके, यू ऑफ टी आपका कोई आउटपुट होगा, एंड दिस इज द इनिशियल कंडीशन, वाई जीरो डैश इज इक्वल टू जीरो एंड द डिफरेंशिएशन ऑफ दिस इज इक्वल टू वन। ओके, हियर यू ऑफ टी, सॉरी फॉर दैट, हियर यू ऑफ टी इज इक्वल टू इनपुट एंड वाई ऑफ टी इज इक्वल टू आउटपुट, सॉरी फॉर दैट, ओके, and the input is step input. Okay, now to obtain y of t, okay, hame kya obtain karna hai, y of t output obtain karna hai kiske upar se, ye given data ke upar se. Chalo, ab initial value condition ko dhyan mein rakhte hue hum kya karte hain, ek generalized equation likhte hain. Dekho yahan pe kya likha hai, डी स्क्वेयर टी अपन वाई टी डी टी स्क्वेयर, तो ये सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है, थर्ड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन होगा, तो डी क्यूब वाई टी अपन डी टी क्यूब होगा। ठीक है, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपका सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन ही आपको प्रोवाइड किया जाए, कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन आपको प्रोवाइड किया जा सकता है। उसके लिए आपको जनरलाइज इक्वेशन कुछ इस तरह आपको याद रखना है, d raised to n x of t upon dt raised to n, okay, convert to s domain by Laplace transform. Wait a minute. Sorry. We can see here that s raised to n x of s minus s raised to n minus 1 x of 0 minus x raised to n minus 2 x 0 minus up to minus s raised to n minus 2 x 0 minus s raised to n minus 2 into x raised to n minus 1 0 minus. Now this is the generalized equation. Okay, from that we can convert this term into in this form. Okay, so first of all, I write
this equation, okay, again, okay, here f of t is nothing but what this, okay. So first of all, I convert this first term into s plane by using that Laplace transform. So I got s square y of s minus s y zero dash or minus dy by dt zero minus, okay. After then, the second term dyt upon dt is convert to s plane by using the Laplace transform, which is s y s minus y zero minus. And y of t is equal to y of s, x of t is equal to s x s, okay, where x s is equal to 1 upon s. So the s and s will be cancel out and we got the answer is equal to 1. So the all terms are add, okay, and we finally got the answer is s square y of s minus s y zero dash minus y zero dash plus 2 s y of s minus y zero minus plus 10 y of s is equal to s x s is equal to 1. Substituting the value of initial condition. Initial conditions are what? Y zero dash is equal to 0 and dy by dt 0 dash is equal to 1. Okay. यहाँ पे y of 0 है. Okay, तो ये term तो पूरा 0 हो जाएगा. ये भी term पूरा 0 हो जाएगा. ये term पूरा 0 हो जाएगा. ठीक है. तो क्या बचेगा term? S square y of s minus 1 2 s y of s plus 10 y of s. ध्यान से देखो तो सभी में y of s common है. तो y of s को common निकाल दूं तो in bracket क्या बचेगा? S square 2 s plus ये 1 और ये 1 तो cancel out हो जाएगा. तो only 10 बचेगा. ठीक है. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका final equation y of s का क्या बचा? 2 upon sorry कैंसल आउट नहीं होगा सॉरी ये राइट हैंड साइड जाएगा तो 1 प्लस 1 2 होगा. ओके okay? और लास्ट में 2 ओपन s स्क्वायर प्लस 2s प्लस 10 होगा. ओके okay? तो ये आउटपुट रिस्पांस है टाइम डोमेन सॉरी जो भी है ये स्पेस डोमेन में आपका फंक्शन है. ओके एंड अगर आप उसको वापस से किसके अंदर कन्वर्ट करना चाहते हो टाइम डोमेन में कन्वर्ट करना पड़ेगा. आपने एनालिसिस करने के लिए या कैलकुलेशन को सिंपलीफाई करने के लिए लाप्लास ट्रांसफॉर्म का यूज तो कर लिया लेकिन वापस से आपको टाइम डोमेन में ही फंक्शन चाहिए ना. सॉरी टाइम डोमेन में ही आपका आंसर चाहिए ना. तो आपको अगेन वापस से स्पेस डोमेन टू टाइम डोमेन के अंदर कन्वर्जन करना पड़ेगा बाय यूजिंग इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म. ओके तो उसके लिए हमने क्या किया है कि पहले तो s स्क्वायर प्लस 2s प्लस यहाँ पे 10 है तो 9 प्लस 1 लिख सकता हूँ. ठीक है. उसके बाद x स्क्वायर s स्क्वायर प्लस 2s प्लस 1 को आप क्या लिख सकते हो s प्लस 1 होल स्क्वायर. ओके प्लस 9 तो है ही. ओके अब ये वाला जो भी फंक्शन होगा ना वो आप लाप्लास इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म में देखो तो वो कुछ e रेस टू माइनस 3t 2/3 e रेस टू माइनस 3t sin ऑफ 3t की जैसा दिख रहा होगा. इसीलिए आपका आंसर जो भी होगा वह y of t क्या मिलेगा 2/3 e raised to minus of t sin of 3t आपको आंसर मिलेगा. ओके तो ये आपका फाइनल आंसर है. तो आप इनडायरेक्टली इस एग्जांपल को बस मैं ये बताना चाहता हूँ कि बाय यूजिंग लाप्लास ट्रांसफॉर्म यू कैन गॉट द डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्यूशन. ओके ये जो भी आपका इक्वेशन है ना वो आप नॉर्मल जो भी क्या बोलते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन की जो भी स्टेप्स है वो करके करो तो भी आपका वही आंसर मिलेगा सेम ही आंसर मिलेगा. बट ये इजीएस्ट मेथड है. ठीक है. यहाँ पे आपके स्टेप्स कम हो जाते हैं और ये यहाँ पे आपको काफी एक्यूरेट रिजल्ट मिलता है. ओके थैंक यू सो मच.